बेटी घर की लक्ष्मी और बेटा घर का कुत्ता। वाह रे दुनिया। लड़की की हाइट छोटी है तो शॉर्टी क्यूट पांडा, लड़के की हाइट छोटी है तो पौना गाठा गाज गोभी। वाह रे दुनिया। लड़की मोटी है तो चबी थिक बैडी, लड़का मोटा है तो गेंडा सांड हाथी। वाह रे दुनिया। लड़की पतली है तो स्किनी स्लिम बे, लड़का पतला है तो कुपोषित कंकाल हड्डी। वाह रे दुनिया। लड़की काली है तो ब्लैक ब्यूटी चॉकलेटी गोल्डन कलर, लड़का काला है तो कलुआ कल्लू अंधेरा काली रात। वाह रे दुनिया। हम लड़के हैं जनाब, हमारे साथ हमेशा ऐसा ही होता।